मेरी जय मत बोलो। सर्दी लगने का अगर दिखे तो बायां नाक बंद करके दाएं नाक से 2, 5, 10 श्वास चलने दो, सर्दी नहीं लगेगी। काली मिर्च अथवा तो लौंग मुंह में रख दो, सर्दी नहीं लगेगी। कभी सर्दी लग गई हो जाड़ों में तो दाएं नाक से श्वास लिया, रोका 1 मिनट, 1.25 मिनट, फिर बाएं नाक से छोड़ दिया। कैसी भी सर्दी हो 4 बार करने से सर्दी गायब। कैसी भी गर्मी हो बाएं नाक से श्वास लिया, रोका 1-1.25 मिनट और दाएं नाक से छोड़ा, गर्मी गायब। हमारी मोहब्बत का कोई और ही अंदाज है, हमें उस पर नाज है तो उसको हम पर भी नाज है। बोलो है। वाह प्रभु वाह। हरि ओम हरि ओम।